नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एसएससी विंग्स यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज है 2 जनवरी और मैं लेके आया हूँ आपके लिए 2 जनवरी का करंट अफेयर। अगर दोस्तों आपको ऐसे ही डेली करंट अफेयर की क्लासेस चाहिए तो हमारे यूट्यूब चैनल एसएससी विंग्स को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों ये करंट है अफेयर है वो है एसएससी रेलवे और अदर स्टेट एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होने वाला है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन है अपना। हाल ही में इंजीनियर पुरस्कार 2020 किससे सम्मानित किया गया है? जो 2020 का इंजीनियर पुरस्कार वो किसको दिया गया है? ये दिया गया है वीके यादव को। ठीक है दोस्तों, वीके यादव, विनोद कुमार यादव को 2020 का इंजीनियर पुरस्कार दिया गया है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और ये कौन है दोस्तों? ये है हमारे रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं और रेलवे के प्रथम सीईओ हैं। ठीक है दोस्तों, कौन है? रेलवे के प्रथम सीईओ, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं। अदर ऑप्शन को देखते हैं दोस्तों। अदर ऑप्शन में शांतनु नारायण और अजय बंगा, इन दोनों को मिला के फॉर्च्यून बिजनेस पर्सन ऑफ द ईयर मिला है 2020 का। क्या मिला दोस्तों? फॉर्च्यून बिजनेस पर्सन ऑफ द ईयर 2020 का इन दोनों को मिला के मिला है। और ये क्या है? ये हैं एडोब के सीईओ और ये हैं मास्टर कार्ड के सीईओ। ठीक है दोस्तों, और लास्ट ऑप्शन है अपना रणजीत सिंह दिसाले को ग्लोबल टीचर ऑफ द ईयर मिला है। कौन सा अवार्ड मिला है दोस्तों? ग्लोबल टीचर ऑफ द ईयर 2020 का इनको मिला है और ये है महाराष्ट्र के। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना। हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपनी नई सौर ऊर्जा नीति 2021 की घोषणा की है? किसने की है दोस्तों? ये की है गुजरात राज्य ने। ठीक है दोस्तों, नई सौर ऊर्जा नीति की घोषणा गुजरात राज्य ने की है। ठीक है दोस्तों, गुजरात राज्य की राजधानी है गांधीनगर जो हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र है। ठीक है दोस्तों, गुजरात राज्य के सीएम हैं विजय रूपानी, गुजरात के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत, और गुजरात में एक राष्ट्रीय उद्यान है गिर राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है दोस्तों, कौन सा? गिर राष्ट्रीय उद्यान, वो एशियाई शेरों के लिए फेमस है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना। हाल ही में एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं दोस्तों? हाल ही में एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं जोंग सांसान। कौन बने दोस्तों? जोंग सांसान। और इनका कौन सा बिजनेस है? इनका वाटर का बिजनेस है दोस्तों। वाटर, जिन जो पानी की बोतल आती है उनका बिजनेस है दोस्तों इनका। ठीक है दोस्तों, और इनसे पहले कौन थे एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति? इनसे पहले एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अंबानी जी थे जो रिलायंस के को फाउंडर हैं। और जैक मा, मुकेश अंबानी से पहले जैक मा थे। ठीक है दोस्तों, जैक मा है ये थे अलीबाबा के को फाउंडर। ठीक है दोस्तों, और विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं दोस्तों? ये हैं जेफ बेजोस। कौन है दोस्तों? जेफ बेजोस। और ये कौन सी ई कॉमर्स कंपनी के चेयरमैन है? ये जेफ बेजोस अमेजन के चेयरमैन और अध्यक्ष है। ठीक है दोस्तों, अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है। हाल ही में किस विश्व संगीत समारोह में तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया? तानसेन सम्मान से किससे सम्मानित किया गया दोस्तों? ये किया गया पंडित सतीश व्यास को। किसको सम्मानित किया गया दोस्तों? पंडित सतीश व्यास को सम्मानित किया गया। और ये कहाँ दिया जाता है? ये दिया जाता है ग्वालियर एमपी में। ठीक है दोस्तों, और एमपी की राजधानी क्या है दोस्तों? एमपी की राजधानी है भोपाल। ठीक है दोस्तों, क्या है? भोपाल। और एमपी के सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान। ठीक है दोस्तों, और एमपी के गवर्नर कौन है दोस्तों? एमपी के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल जी। और एमपी में कान्हा नेशनल पार्क है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क है और सतपुड़ा नेशनल पार्क है। ठीक है दोस्तों, और एक अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है। हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने किस रक्षा कंपनी को ग्रीन चैनल का दर्जा दिया गया? जो हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने किस रक्षा कंपनी को ग्रीन चैनल का दर्जा दिया गया? ये दिया गया एलटी डिफेंस कंपनी को ग्रीन चैनल का दर्जा दिया गया। ठीक है दोस्तों, तो हमारे वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है दोस्तों? हमारे वर्तमान में रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह। ठीक है दोस्तों, और राजनाथ सिंह का निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? इनका निर्वाचन क्षेत्र लखनऊ है। ठीक है दोस्तों, और लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। लखनऊ और किस नदी के किनारे बसा हुआ है? लखनऊ गोमती नदी के किनारे बसा हुआ। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना। हाल ही नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों। हाल ही में महाराष्ट्र के किस आदिवासी शहर में मिनी महाबलेश्वर का टैग अर्जित किया है? यानी कि किस आदिवासी शहर को महाबलेश्वर का मिनी टैग मिला है दोस्तों? ये मिला है जोवर को। ठीक है दोस्तों, महाबलेश्वर का मिनी टैग जोवर आदिवासी शहर को मिला। ठीक है दोस्तों, महाराष्ट्र सरकार के बारे में देखते हैं। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। ठीक है दोस्तों, महाराष्ट्र के सीएम है उद्धव ठाकरे और महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना। हु हैज रिसेंटली रिटन ए बुक कॉल्ड आई कैन अपॉन अ लाइट हाउस?
क्या है दोस्तों, आई कैन अपॉन अ लाइट हाउस बुक किसने लिखी है, ये लिखी है शांतनु नारायण ने। ठीक है दोस्तों, किसने लिखी है, शांतनु नारायण ने। और ये शांतनु नारायण कौन है, ये एडोब के सीईओ। ठीक है दोस्तों, एडोब के सीईओ है। एडोब की स्थापना कब हुई थी, एडोब की स्थापना 1982 में हुई थी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, हाल ही में केंद्र सरकार ने किसे अगले 6 महीने के लिए अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है। हाल ही में केंद्र सरकार ने 6 महीने के लिए किसको अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है दोस्तों, ये नागालैंड राज्य को अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे आंतरिक अहिंसा के कारण केंद्र सरकार ने नागालैंड राज्य को 6 महीने के लिए अशांत क्षेत्र का घोषित कर दिया गया। ठीक है दोस्तों, तो नागालैंड की राजधानी क्या है दोस्तों, नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। ठीक है, और यहाँ के सीएम है नेफ्यू रियो। ठीक है दोस्तों, और यहाँ के गवर्नर है रविंद्र नारायण रवि। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, हाल ही में किस बैंक ने खुदरा ग्राहकों को लोन देने के लिए डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म शुरू किया है। ठीक है दोस्तों, किस बैंक ने खुदरा ग्राहकों को डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, ये किया है बैंक ऑफ बड़ौदा ने। बैंक ऑफ बड़ौदा की स्थापना हुई थी 1908 में। ठीक है दोस्तों, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, बड़ौदा गुजरात में है। ठीक है दोस्तों, और इसके वर्तमान में है सीईओ है संजीव चड्ढा। ठीक है दोस्तों, अब एसबीआई के बारे में देख लेना दोस्तों। एसबीआई की स्थापना 1 जुलाई 1955 में हुई थी। ठीक है दोस्तों, कब हुई थी, 1 जुलाई 1955 में। ठीक है दोस्तों, और इसके वर्तमान में सीईओ है दिनेश कुमार खारा। ठीक है दोस्तों, और एचडीएफसी के वर्तमान में सीईओ कौन है दोस्तों, शशिधर जगदीशन एचडीएफसी के सीईओ है। और पीएनबी के वर्तमान में सीईओ कौन है, मल्लिकार्जुन राव। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, और आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंदिरा ओसे वेनियर का निधन हुआ है, वह कौन थी, इंदिरा ओसे वेनियर का निधन हो गया, वह कौन थी दोस्तों, ये एक ब्रॉडकास्टर थी। ठीक है दोस्तों, कौन थी दोस्तों, एक ब्रॉडकास्टर थी जो ऑल इंडिया रेडियो पर इंग्लिश न्यूज की ब्रॉडकास्टिंग करती थी। ठीक है दोस्तों, ऑल इंडिया रेडियो पे इंग्लिश न्यूज की ब्रॉडकास्टिंग करती थी, कौन, इंदिरा ओसे वेनियर, जिनका अभी निधन हो गया हाल ही में। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमारी ये आज के करंट अफेयर के 10 क्वेश्चन थे। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब। धन्यवाद दोस्तों।